हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों ये फीमेल स्ट्रीट डॉग है, मेरे को मिलती है डेली रास्ते में, तो मैं इसके लिए बिस्किट ले गया हूँ। बहुत प्यार से इसने बिस्किट को खाया है और आगे भी मैं कुछ ना कुछ इसके लिए लेके आया करूँगा। और बहुत ही प्यार से इसने बिस्किट खाया है। कल को कुछ और लेके आऊँ। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। थैंक यू।